हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं अजनबी नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। ये रात चांदनी बनकर आंगन में आए, ये रात चांदनी बनकर ये आंगन में आए, ये तारे लोरी गाकर आपको सुनाए। आए आपको इतने प्यारे सपने कि आए आपको इतने प्यारे सपने कि नींद में भी आप हल्के से मुस्कुराएं, कि नींद में भी आप हल्के से मुस्कुराएं।